हेलो फ्रेंड्स, क्या आपकी भी गाड़ी रैंडम मिसफायर डिटेक्ट कर रही है या मल्टीपल मिसफायर डिटेक्ट कर रही है, या सिलेंडर 1 या सिलेंडर 2, किस सिलेंडर में है आपकी दिक्कत? आप उसका कोड मुझे कमेंट करिए, मैं आपको उसका पूरा सॉल्यूशन दूंगा। क्योंकि गाड़ी में कभी भी कोई दिक्कत होती है तो ये नहीं है कि हमेशा इंजन ही खोलना पड़ेगा। कुछ चीज़ें हैं, प्लग है, कॉइल है, ये सब में दिक्कत हो सकती है, इंजेक्टर में दिक्कत हो सकती है। ऐसे भी चीज़ों से आपकी गाड़ी में मिसिंग की प्रॉब्लम हो जाती है और आप इंजन ओवरहॉल करा देते हैं। तो कभी भी आपके इंजन में कोई भी प्रॉब्लम आए या कोई भी कोड आए, आप मुझे कमेंट करिए, उसका सॉल्यूशन तुरंत पाइए और आपको पूरी सही नॉलेज और पूरी जानकारी हो, ताकि आपका प्रॉपर काम करने का तरीका और उस पे होने वाले खर्च पूरा मालूम पड़े। मिलते हैं मेरे इसी लॉन्ग वीडियो में, ताकि आपको नॉलेज पूरी हो जाए।